क्या गैस ऑपरेटेड शॉटगन ख़रीदी जाए या इनर्शी ऑपरेटेड शॉटगन ख़रीदी जाए? मैकेनिज़्म में फ़र्क है, इनके मेंटेनेंस में फ़र्क है। क्या गैस ऑपरेटेड शॉटगन्स की हैंडलिंग अच्छी है या इनर्शिया शॉटगन्स की हैंडलिंग अच्छी है? और अगर आप चाहते हैं कि मेरे पास एक ही गन हो और उससे मैं सब कुछ करूं, क्लियर शूटिंग भी करूं, वाटरफॉल भी करूं और अपलैंड भी करूं, इन सब सवालों का जवाब मिलेगा आपको इस वीडियो में। सेमी ऑटोमेटिक शॉटगन्स में दो तरह के सिस्टम आते हैं, एक को कहते हैं इनर्शिया और एक को कहते हैं गैस ऑपरेटेड सिस्टम। कोई भी शॉटगन लेने से पहले इन सिस्टम्स को समझना बहुत लाजमी है। तो पहले हम बात करते हैं गैस ऑपरेटेड गन की कि गैस ऑपरेटेड गन क्या है, कैसे ये काम करती है, इसका मैकेनिज़्म क्या है। ये एक गैस ऑपरेटेड गन है और इसको मैं आपके लिए खोलता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि ये कैसे काम करती है। ओके, किसी भी गैस ऑपरेटेड गन में पिस्टन लाजमी होगा। पिस्टन का मैकेनिज़्म डिफरेंट हो सकता है, जैसा कि ब्रीटा है उसका पिस्टन का मैकेनिज़्म, उसकी शेप थोड़ी सी डिफरेंट है। जो गैस ऑपरेटेड गन होगी उसमें पिस्टन लाजमी होगा। होता यूँ है कि जब आप कार्ट्रिज या कारतूस जब आप फायर करते हैं, आप ट्रिगर दबाते हैं, जो गैसेस होती हैं जो कार्ट्रिज से निकलती हैं वो गन बैरल में जाती हैं और गन बैरल में से कुछ बाहर निकल जाती हैं और कुछ जो गैसेस होती हैं वो डाइवर्स होके पिस्टन में आती हैं। यहाँ पिस्टन के साथ यहाँ पे पिस्टन जहाँ पे लगता है यहाँ पे दो होल्स हैं, यहाँ से गैसेस निकलती हैं डाइवर्स होके और यहाँ से इस पिस्टन को पीछे धकेलती हैं और ये जो मैकेनिज़्म है ये बोल्ट एक्शन ये पीछे की तरफ जाता है और दूसरा कार्ट्रिज लोड होता है। तो दैट्स हाउ अ गैस ऑपरेटेड सिस्टम वर्क्स। गैस ऑपरेटेड सिस्टम में पार्ट्स ज़्यादा होते हैं बनिस्बत इनर्शिया गन्स के। आप देख सकते हैं कि गैस ऑपरेटेड गन में एक ये पिस्टन आ गया, ठीक है, एक ये बोल्ट एक्शन आ गया, एक ये पार्ट आ गया और एक ये पार्ट आ गया और एक ये स्प्रिंग आ गया। ये पार्ट्स हैं गैस ऑपरेटेड सिस्टम के। इसके बाद हम डिस्कस करते हैं कि इनर्शिया सिस्टम कैसे काम करता है। ये है इनर्शिया सिस्टम गन, मैं आपके लिए खोलता हूँ और मैं आपको बताता हूँ कि ये गन अब कैसे काम करती है। इस गन में ज़्यादा पार्ट्स नहीं होते। इसका एक बोल्ट एक्शन है, ये इसकी मैगज़ीन है जहाँ पे कार्ट्रिजेस आते हैं, ठीक है। और अब मैं आपको बताता हूँ कि ये गन काम कैसे करती है। इस गन में पिस्टन नहीं होता, ये जहन में रखिएगा। जब आप फायर करते हैं तो ये बोल्ट एक्शन जो है जाके लगता है कार्ट्रिज को, पिन जो लगती है कार्ट्रिज को लगती है और कुछ जो इसकी गैसेस होती हैं वो इसकी बैरल के थ्रू बाहर निकल जाती हैं और जो इसका प्रेशर होता है इस बोल्ट को पीछे की तरफ धकेलता है। इस बट में एक्चुअली स्प्रिंग लगा हुआ है जो कि ये बोल्ट एक्शन उसको जाके प्रेस करता है और स्प्रिंग फिर रीबाउंस करता है इस बोल्ट एक्शन को आगे की तरफ और फिर एक और कार्ट्रिज लोड होता है। तो इसका बहुत ही सिंपल मैकेनिज़्म है। रिलायबिलिटी की अगर बात की जाए तो दोनों गन्स रिलायबल हैं, लेकिन मैकेनिज़्म में फ़र्क है, इनके मेंटेनेंस में फ़र्क है। इनर्शिया की अगर मैं बात करूं तो इसमें आपको अच्छे कार्ट्रिजेस चलाने पड़ेंगे। ये दिन में 200-300 कार्ट्रिजेस आप इस पर चलाएं, कोई इशू नहीं है, इसमें कार्बन नहीं बनता, इसका मैकेनिज़्म बड़ा सिंपल है, तो ये बहुत रिलायबल है अगर आप अच्छे कार्ट्रिजेस चला रहे हैं। अब हम बात करते हैं गैस ऑपरेटेड गन्स की रिलायबिलिटी की। गैस ऑपरेटेड गन्स काफ़ी रिलायबल गन्स होती हैं और इसमें आप कोई सा भी कार्ट्रिज चला सकते हैं। ये गन्स दो पिस्टन्स के साथ आती हैं, एक हाई लोड के लिए और एक लो लोड के लिए, तो ये कोई सा भी कार्ट्रिज चला लेंगी, इसमें प्रॉब्लम नहीं है। सिर्फ आपने इसको साफ़ रखना है। इसका रिकॉइल कम होता है बनिस्बत इनर्शिया गन से। ये सारे कार्ट्रिजेस चलाएगी, इसके कोई नखरे नहीं है कि ये कार्ट्रिज नहीं चलाएगी, थोड़े ग्राम वाला कार्ट्रिज नहीं चलाएगी तो ज़्यादा वाला चलाएगी, ऐसा कुछ नहीं है। ये भी काफ़ी रिलायबल गन है, बस मैकेनिज़्म का फ़र्क है, दोनों को अलग अलग तरीके से मेंटेन करना होगा। क्या गैस ऑपरेटेड शॉटगन्स की हैंडलिंग अच्छी है या इनर्शिया शॉटगन्स की हैंडलिंग अच्छी है?
वेट की अगर हम बात करें तो इनर्शिया शॉटगन्स बहुत ज़्यादा लाइट वेट होती हैं क्योंकि इनमें पार्ट्स बहुत ज़्यादा कम होते हैं, इसकी वजह से ये बहुत लाइट वेट होती हैं। और गैस ऑपरेटेड की हम वेट की बात करें तो ये इनर्शिया के मुकाबले थोड़ी सी भारी होती हैं क्योंकि इनमें पार्ट्स ज़्यादा होते हैं। अगर हम मैनूवरिंग की बात करें तो इनर्शिया शॉटगन की मैनूवरिंग बहुत इजी है, आप बहुत अच्छा मैनूवर कर सकते हैं, लेकिन ये स्मूथ स्विंग नहीं है। क्ले शूटिंग में ज़्यादातर गैस ऑपरेटेड शॉटगन इस्तेमाल होती हैं बनिस्बत इनर्शिया शॉटगन के। उसकी वजह ये है कि इसका जो स्विंग है वो बहुत स्मूथ स्विंग है क्योंकि ये लाइट वेट नहीं है और ये एक बैलेंस्ड गन होती है। पीछे से भी ये भारी होगी और आगे से भी भारी होगी तो ये थोड़ा सा बैलेंस हो जाएगी बनिस्बत इनर्शिया के। इनर्शिया गन्स जो हैं वो पीछे से ज़्यादा भारी होती हैं और आगे से हल्की होती हैं क्योंकि यहाँ पे फोर एंड के नीचे इनके कोई पार्ट्स नहीं होते। तो क्ले शूटिंग में ज़्यादातर गैस ऑपरेटेड गन्स इस्तेमाल की जाती हैं बनिस्बत इनर्शिया के। अब सवाल ये है कि कौन सी गन ख़रीदी जाए, क्या गैस ऑपरेटेड शॉटगन ख़रीदी जाए या इनर्शिया ऑपरेटेड शॉटगन ख़रीदी जाए। तो उसका सिंपल सा जवाब है, अगर आप अच्छे कार्ट्रिजेस अफोर्ड कर सकते हैं तो आप इनर्शिया सिस्टम लें। और ख़ुसूसन अपलैंड के लिए ये गन बहुत ज़्यादा अच्छी है। उसकी वजह ये है कि इसमें पार्ट्स कम हैं और ये गन काफ़ी हल्की है। और बहुत सारे लोग मेरी तरह शॉर्ट कैम भी यूज़ करते हैं और शॉर्ट कैम का भी वज़न होता है, तो उसके लिए ये गन काफ़ी बेहतर है। अपलैंड हंटिंग के लिए, तीतर के शिकार के लिए, कोयल बटेर के शिकार के लिए ये गन काफ़ी अच्छी है। लेकिन अगर आप इसके अच्छे कार्ट्रिजेस, अच्छी कंपनी के कार्ट्रिजेस अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो ये गन लें। और अगर आप चाहते हैं कि मेरे पास एक ही गन हो और उससे मैं सब कुछ करूं, क्लियर शूटिंग भी करूं, वाटरफॉल भी करूं और अपलैंड भी करूं, तो मेरा मशवरा ये है कि गो फॉर गैस ऑपरेटेड शॉटगन, क्योंकि ये शॉटगन कोई भी कार्ट्रिज चला लेगी। इसमें आप सस्ते से सस्ता कार्ट्रिज कारतूस भी चला सकते हैं और महंगे से महंगा भी चला सकते हैं। एक इसका फ्लाई ये है कि इसको आपको बार बार साफ़ करना पड़ेगा और ये थोड़ी सी भारी होगी, और जब आप शॉर्ट कैम इस पे लगाएंगे तो इसका वज़न थोड़ा सा और बढ़ जाएगा। अगर मैं अपनी बात करूं तो मैंने अपलैंड हंटिंग के लिए इनर्शिया गन रख ली है और मैं वाटरफॉल पे गैस ऑपरेटेड शॉर्ट गन यूज़ करूँगा। अपलैंड के लिए मैं इनर्शिया गन इसलिए यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि मैं शॉर्ट गेम भी लगाता हूँ और मुझे एक लाइट वेट गन चाहिए और अपलैंड पे बहुत ज़्यादा चलना पड़ता है। इसका फ़्लॉ बस ये है कि इस पर मुझे अच्छे महंगे वाले कार्ट्रिज यूज़ करने पड़ेंगे जब भी मैं इनर्शिया गन यूज़ करूँगा, क्योंकि आप जब हल्के कार्ट्रिजेज इनर्शिया गन्स पे यूज़ करते हैं तो वो दूसरा कार्ट्रिज रीलोड नहीं करती। ये ज़्यादातर प्रॉब्लम इसमें